दोस्तों आज रात में पहुंच चुका हूं एक भयानक रास्ते में। दोस्तों अचानक बहुत जोर से तूफान आ चुका है और देखो इस तूफान में आए थे खिलौना खोजने और दोस्तों यहां पर सच में खिलौना दिख भी रहा है। तो दोस्तों देखो यहां पर हमें पहले ही जो खिलौना मिला है ये तो एक ट्रेन इंजन दिख रहा है। दोस्तों बहुत ज़ोर से तूफान आया है, देख सकते हो दोस्तों। देखो पेड़ कितना ज़ोर से हिल रहा है और ऊपर बादल देखो दोस्तों कितना गरज रहा है। तो देख लो दोस्तों यहाँ पर हमारा सबसे पहला जो खिलौना मिला है वो है एक ट्रेन इंजन। और ट्रेन इंजन का देखो यहाँ से एक आग का स्टिकर गल चुका है और यहाँ पर इसका सभी व्हील बिल्कुल परफेक्टली अटैच है, मतलब दोस्तों इसका कंडीशन बढ़िया है। तो चलो ये एक तो खिलौना मिला है और आगे बढ़ते हैं, देखते हैं और कुछ मिलता भी या नहीं यहाँ से, क्योंकि दोस्तों कुछ ही देर में बारिश आने वाला है। जितना जल्दी हमसे हो पाएगा हम खिलौना यहाँ से कलेक्ट करेंगे और चले जाएंगे। सुना है यहाँ पर बारिश आने से पहले बहुत सारे खिलौने आसमान से गिरता है। तो दोस्तों वो ही देखो उसी का नमूना है, यहाँ पर एक खिलौना गिरा हुआ है, सच में शायद ऊपर से गिरा हुआ है। तो चलो यहाँ पर रख दिया, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आगे हमें और कुछ मिलता भी या नहीं। अरे यार, अरे ये रास्ता तो पूरा भरा हुआ है। देखो दोस्तों यहाँ पर देखो हमें क्या मिल चुका है, और एक खिलौना। पर ये खिलौना, अरे दोस्तों कितने ज़ोर से तूफान आ चुका है, देख सकते हो दोस्तों। शायद आपको हवा की वजह से कुछ ठीक से सुनाई नहीं दे रहा होगा दोस्तों, माफ़ कर देना। जितना सुन रहे हो दोस्तों थोड़ा एडजस्ट कर लो। तो दोस्तों यहाँ पर देखो हमें मिल चुका है एक मिनी ट्रैक्टर। मिनी ट्रैक्टर का कंडीशन यहाँ पर बहुत बहुत ज़्यादा ही ख़राब है दोस्तों। पीछे का 2 व्हील खुला हुआ है यहाँ से, मतलब सोच सकते हो दोस्तों इसका कंडीशन कैसा ही है। और दोस्तों यहाँ पर देखो एक ड्राइवर दिख रहा है, साथ में दोस्तों यहाँ पर 2 हेडलाइट भी है। और ये क्या है मुझे पता नहीं, ये शायद साइलेंसर हो सकता है दोस्तों। इसके हाथ में एक स्टेयरिंग भी पकड़ा दिया है, बहुत बढ़िया लग रहा है। तो चलो इसे अब साइड में रख के वहीं पे जहाँ पर हमें एक ट्रेन इंजन मिला है उसी के पास इसे रख के आगे बढ़ते हैं, क्योंकि आगे और भी खिलौना है। तो दोस्तों ये देखो आगे और एक खिलौना, थोड़ी थोड़ी हम आगे बढ़ रहे हैं। और देखो दोस्तों, अरे यार कुछ भयानक आवाज़ आया था। तो दोस्तों देख सकते हो दोस्तों कितनी ज़ोर से पेड़ हिल रहा है दोस्तों। देख लो एक बार देख लो, रियल मूवमेंट है दोस्तों। मैं कोई फेक वीडियो नहीं बनाता हूँ, जो सिचुएशन होता है वही आप लोगों को दिखाता हूँ। तो बारिश आ चुका है दोस्तों, यहाँ से फटाक से देख लेते हैं एक बार क्या क्या खिलौना है यहाँ पर। इसे हम दिखा दिया आप लोगों को। ये देखो यहाँ पर भी खिलौना दिख रहा है, इस साइड में भी, यहाँ पर भी, और दोस्तों यहाँ पर भी। और देखो कलेक्टिंग बाकेट भी है साथ में, और यहाँ पर भी खिलौना है। तो दोस्तों बाद में घर पे जाके आप लोगों को दिखाएंगे, क्योंकि बारिश शुरू हो चुका है। सबसे पहले हम सभी खिलौनों को बाकेट के अंदर कलेक्ट कर लेते हैं, उसके बाद घर पे जाके सब कुछ आप लोगों को दिखाएंगे। तो दोस्तों यार, अरे बाप रे मुझे डर लग रहा है दोस्तों, यहाँ पर कुछ भी हो सकता है। ये देखो कलेक्टिंग बाकेट के अंदर देखो, ये देखो सभी खिलौना कलेक्टिंग बाकेट के अंदर जितना जल्दी हो सके हम भर लेंगे। ये देखो यहाँ पर भी खिलौना है। तो दोस्तों बारिश आ चुका है, सच में यार बहुत ज़ोर से बारिश गिर रहा है। यहाँ से मैं घर जा पाऊँगा भी नहीं मुझे पता नहीं, फिर भी तो जाना पड़ेगा, क्योंकि बारिश में भीगना मतलब बुखार को दावत देना है। तो दोस्तों देख लो खिलौना बहुत सारे कलेक्ट कर लिए एक साथ। तो घर पे जाके आप लोगों को डिटेल्सली बताएंगे कि यहाँ पर कौन सा खिलौना मिला है, कैसा कंडीशन में मिला है, सब कुछ। तो दोस्तों चैनल पे ना हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना। इस वीडियो को जितना हो सके आपके दोस्त लोगों तक पहुँचा देना शेयर करके। मिलेंगे आप लोगों से घर पर जाके, तब तक के लिए बाय बाय। तो दोस्तों फिर से पहुंच चुका हूँ घर के अंदर। बाहर बहुत जोर बारिश हो रहा है, देख सकते हो दोस्तों। ये देखो ये बाकेट बिल्कुल भीग चुका है, खिलौना भी भीग चुका है। बहुत ज़ोर से रनिंग से मैं आया हूँ घर पे, आके अब बैठूँगा और इन सभी खिलौनों को प्यार से अटैचमेंट करूँगा। तो चलो एक एक करके सभी खिलौनों को बाहर निकाल लेते हैं, उसके बाद दोस्तों दिखाएंगे कि कौन सा खिलौना मिला है, कौन सा खिलौना में कौन सा प्रॉब्लम है या बढ़िया कंडीशन में है, सब कुछ डिटेल्सली आप लोगों को पता चल जाएगा। तो चलो बाकेट के अंदर से हम खिलौनों को बाहर निकाल लेते हैं। अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। तो देखो आप लोगों से बात करते करते सभी खिलौना हम बाहर निकाल लिए, और देखो मेरे साथ कौन आया था, यह है कालू। तो चलो दोस्तों यहाँ से सभी व्हील्स को भी बाहर निकाल लेते हैं। बहुत सारे व्हील्स मिला है, मतलब बहुत सारे अटैचमेंट होने वाला है आज, बहुत ज़्यादा मज़ा भी आने वाला है। तो चलो बाकेट को थोड़ा सामने रख देता हूँ, ये देखो, और एक एक करके आप लोगों को अब दिखाएंगे। ये देखो ये खिलौना आप लोगों को पहले ही देखने को मिला था, जब बारिश आने वाला था तभी हमें ये खिलौना मिला था दोस्तों, व्हील के बिना। ये एक मिनी ट्रैक्टर है दोस्तों,
मिनी ट्रैक्टर का जस्ट पीछे का व्हील खुला हुआ था और व्हील देख लो दोस्तों, ऐसा ही कलर कॉम्बिनेशन में व्हील हमें बाकेट के अंदर से ढूंढना होगा। स्काई ब्लू एंड येलो कलर कॉम्बिनेशन में व्हील्स देखो हमारे साथ ढूंढो। तो चलो ढूंढो ढूंढो ढूंढते रहो दोस्तों। कहाँ पर है ये? नहीं दोस्तों, ये तो कुछ अलग टाइप का है ये। हाँ देखो मिल गया। तो दोस्तों एक व्हील मिल चुका है हमें और दूसरा व्हील भी हमें ढूंढ लेना होगा। ये देखो यहाँ पर हमें मिल चुका है इसका व्हील। तो चलो यहाँ पर इसे पहले अटैचमेंट कर देते हैं। ये देखो यहाँ पर डाल दिया, ये अटैच हो चुका है। अब दोस्तों इसे घुमाकर यहाँ पर भी इसे अटैच कर देना होगा। ये देखो इसका दोनों का दोनों व्हील यहाँ पर अटैच होकर रेडी है। तो चलो अब इसे भी साइड कर देते हैं क्योंकि इसका अटैचमेंट कंप्लीट हुआ, आप लोगों को दिखा भी दिया। तो चलो यहाँ पर रख दिया दोस्तों एक खिलौना। अब बारी है हमारा नेक्स्ट खिलौना। नेक्स्ट खिलौना हमें मिला था, सबसे पहले जो खिलौना मिला था दोस्तों वो था ये वाला सॉरी दोस्तों ये ट्रेन है, वो था मिनी ट्रैक्टर। तो ट्रेन का कंडीशन भी बहुत ज़्यादा ही बढ़िया था, इसमें कहीं से भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं था दोस्तों। ये बिल्कुल बढ़िया कंडीशन में ही था दोस्तों। सुन पा रहे होंगे आप लोग कि बारिश कितना ज़ोर से हो रहा है, आवाज़ तो आ ही रहा होगा। तो चलो दोस्तों इसे भी अब साइड कर देते हैं क्योंकि इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं था। तो चलो दो खिलौना आप लोगों को दिखा दिया। उसके बाद दोस्तों जो खिलौना हमें मिला था वो था ये वाला ऑयल टैंक का ट्रक। तो दोस्तों ये जब हमारे हाथ लगा था दोस्तों, तभी अचानक बहुत ज़ोर से बारिश होना शुरू हो गया था और मैं वहाँ से जितना जल्दी हो सका इन सभी खिलौनों को इकट्ठा किया बाकेट के अंदर और लेकर घर चले आए। तो देख लो दोस्तों यहाँ पर हमें मिल चुका है एक ऑयल टैंक का ट्रक। इसका कंडीशन बहुत ज़्यादा ही बढ़िया है बॉडी का। पर दोस्तों इसका देखो पीछे का 2 व्हील सेट खुला हुआ है, मतलब टोटल 4 व्हील खुला हुआ है। यहाँ से हमें इसका चारों का चारों व्हील यहाँ पर अटैचमेंट करना होगा। तो इसे घुमा लेते हैं। घुमा लिया, यहाँ पर देखो ये खाली जगह है, यहाँ पर हम बैठाएंगे इसकी व्हील। तो देखो ऐसा ही कलर कॉम्बिनेशन में व्हील्स और ऐसा ही डिज़ाइन में व्हील चाहिए होगा हमें। तो देख लो यहाँ पर व्हाइट एंड स्काई ब्लू कलर कॉम्बिनेशन में व्हील कहा गया, ढूंढो हमारे साथ। ये देखो 2 व्हील यहाँ पर दिख रहा है, पर इसका जैसा और 2 व्हील देखो बाकेट के अंदर है, वो देखो। तो दोस्तों लग रहा है दोस्तों ये सेम व्हील और किसी ट्रक में भी अटैचमेंट होने वाला है। तो चलो बने रहो देखने के लिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों। वीडियो को जितना हो सके लाइक कर दो और इस वीडियो को शेयर भी कर देना। तो देखो आप लोगों से बात करते करते एक व्हील तो हमने अटैचमेंट कर ही दिया। ये देखो नेक्स्ट व्हील भी यहाँ पर अटैच हो चुका है। तो देखो यहाँ पर 2 व्हील अटैच होकर रेडी है। ये ऑयल टैंक का ट्रक बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो ऑयल टैंक का ट्रक को अब रख देंगे हम साइड में इन दोनों खिलौनों के बिल्कुल पास। तो 3 खिलौना देख सकते हो दोस्तों रेडी है। अब दोस्तों आते हैं हमारा नेक्स्ट खिलौना, जो कि इसके जैसा दिखने वाला और एक ट्रक मिला है हमें, जो कि है स्पीड किंग सिटी पुलिस ट्रक। देख लिया दोस्तों ये सुपर ट्रक है, यहाँ पर लिखा भी हुआ है सुपर ट्रक और पुलिस भी लिखा हुआ है, मतलब ये पुलिस का ट्रक है। तो चलो इसका भी ट्रक का व्हील ये देखो सेम टू सेम ऑयल टैंक का ट्रक जैसा ही प्रॉब्लम है, इसका भी पीछे का व्हील ही खुला हुआ है। और ये देखो सेम कलर कॉम्बिनेशन सेम डिज़ाइन जो कि बाकेट के अंदर हमें ऑलरेडी दिखाई दे दिया। ये देखो ये 2 व्हील है। तो चलो दोस्तों इसे भी अब अटैचमेंट करते हैं एक साथ मिलके। तो इसे ऐसे घुमा लेना होगा। घुमा लिया, यहाँ पर देखो ये व्हील चेम्बर के अंदर इसे बैठा दिया, हल्के से प्रेस कर दिया, ये देखो घूम रहा है, बहुत बढ़िया। तो दोस्तों अब हमें ये वाला व्हील इसे भी यहाँ पर अटैचमेंट कर देना होगा। ये देखो अटैच कर दिया। तो ये भी कंप्लीट हो चुका है यहाँ पर, देखो कितना बढ़िया लग रहा है दोस्तों। तो अब हम इसे घुमा लेंगे, ये देखो घुमा लिया। देखो अब देखने में कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है दोस्तों, सच में बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। तो चलो इसे भी अब रख देते हैं इन सभी खिलौनों की बिल्कुल पास। तो देखो 4 खिलौना यहाँ पर बिल्कुल रेडी है, जो कि एक खिलौना बढ़िया कंडीशन में मिला था, 2-3 मिला था हमें, थोड़ा प्रॉब्लम था, प्रॉब्लम सॉल्व होकर आपके सामने ही है। तो चलो चले आते हैं नेक्स्ट खिलौनों की ओर। तो नेक्स्ट खिलौना देखो ये है हमारा नेक्स्ट खिलौना, जो कि एक पुलिस कार का प्रॉब्लम देख लो दोस्तों। आगे का व्हील यहाँ से गायब है और इसका व्हील देख लो, ये ब्लैक एंड सिल्वर कलर कॉम्बिनेशन में दिख रहा है दोस्तों। सिल्वर नहीं है दोस्तों, ये ग्लॉसी वाला कलर है। इस साइड से सिल्वर लग रहा था पर ये ग्लॉसी कलर है। तो चलो अब इसे हम अटैचमेंट करते हैं। तो इसका व्हील ढूंढना होगा, ब्लैक एंड ग्लॉसी कलर कॉम्बिनेशन में व्हील्स मुझे यहाँ पर दिख रहा है। ये देखो मिल गया दोस्तों, देखो बहुत छोटा छोटा व्हील्स हैं, इन सभी के मुकाबले ये वाला व्हील बहुत ही ज़्यादा छोटा है। तो चलो यहाँ से डाल देते हैं। डाल दिया, डाल के दोस्तों यहाँ पर कहाँ गया, निकल जा भाई, ये देखो निकल गया। तो दोस्तों निकल गया। तो दोस्तों अब हम यहाँ पर इसे अटैचमेंट कर ही देते हैं। ये देखो यहाँ पर ये अटैच हो भी जाएगा।
ये देखो, हो जा भाई, हो जा, हो गया। तो दोस्तों देखो यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है हमारा ये वाला पुलिस कार का अटैचमेंट। तो पुलिस कार को भी अब रख देंगे साइड में, यहाँ पर रखते हैं। ये देखो, तो देखो यहाँ पर टोटल खिलौना है हमारा 5। अब आते हैं नेक्स्ट खिलौना, जो कि है हमारा ये वाला खिलौना। ये है जेसीबी दोस्तों। जेसीबी का कंडीशन देख लो, जेसीबी का भी कंडीशन बहुत ज़्यादा ही ख़राब है। इसका पीछे का 2 व्हील यहाँ से खुला हुआ है और येलो एंड वाइट कलर कॉम्बिनेशन, सॉरी येलो एंड ब्लैक कलर कॉम्बिनेशन में इसका व्हील बाकेट के अंदर से ढूंढना होगा। देखो बिल्कुल नज़रों की सामने ही है, ये वाला एक व्हील है और ये, तो 2 व्हील भी हमें मिल चुका है। अब यहाँ पर अटैच कर देते हैं इसे। ये देखो, एक को यहाँ पर डाल दिया। अब दोस्तों यहाँ पर इसे भी डाल देते हैं। ये देखो कंप्लीट। तो दोस्तों बहुत आसान अटैचमेंट था, यहाँ पर रेडी हो गई। ये जेसीबी बहुत ज़्यादा ही बढ़िया लग रहा है देखने में। तो जेसीबी किस किस को पसंद है वो लोग लाइक कर दीजिएगा। तो चलो अब इसे भी साइड कर देते हैं। ये देखो साइड कर दिया। यहाँ पर टोटल खिलौना हो चुका है हमारा 6। तो चलो अब दोस्तों नेक्स्ट खिलौना, जो कि अटैचमेंट के लिए बिल्कुल रेडी है। ये देखो ये वाला खिलौना, ये है एक जीप कार, ग्रीन, येलो, स्काई ब्लू, वाइट एंड ब्लैक कलर कॉम्बिनेशन में 5 कलर दिया गया है इतना सा खिलौना में। और इसका व्हील देखो बिल्कुल आपके सामने ही है। ये देखो सेम व्हील सेम कलर वहाँ पर दिख रहा है हमें। तो एक बार निकाल कर आप लोगों को दिखा देता हूँ दोस्तों। ये देखो बिल्कुल सेम व्हील है, मैच कर रहा है कि नहीं, बिल्कुल सेम ही है। तो चलो अब इसे अटैचमेंट करते हैं, यहाँ से डाल देते हैं। ये देखो डाल दिया। अब जस्ट दूसरी साइड से निकालना ही बाकी है। एक बार निकल जाएगा तो अटैचमेंट बहुत जल्दी कंप्लीट हो जाएगा। ये देखो यहाँ से निकल चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर हल्के से बैठा दिया। ये देखो ये कंप्लीट हो गया इसका अटैचमेंट। देखो अब कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है यार, बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रहा है देखने में। तो चलो इसे भी अब साइड कर देते हैं। ये देखो साइड कर दिया। तो टोटल यहाँ पर खिलौना हो चुका है दोस्तों 7। और ये देखो हमारा आखिरी वाला खिलौना, जो कि 8 नंबर खिलौना है और ये बढ़िया कंडीशन में दिख रहा है। देखो इसका पीछे का 2 व्हील अटैच्ड है, आगे का व्हील भी अटैच्ड है। और बॉडी में कहीं से भी कोई भी क्रैक या डैमेज बोलो, कुछ भी बोलो दोस्तों, कुछ भी नहीं है। बिल्कुल फ्रेश कंडीशन में मिला है हमें ये वाला ऑटो रिक्शा। तो ऑटो रिक्शा का प्रॉब्लम नहीं, तो ऑटो रिक्शा को भी आप रख देंगे साइड में। ये देखो साइड कर दिया। तो देखो दोस्तों यहाँ पर खिलौना टोटल आ चुका है हमारा 8 खिलौना। बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रहा है देखने में। उम्मीद करता हूँ दोस्तों इन सभी खिलौना आप लोगों को बहुत ज़्यादा बढ़िया लगे होंगे। तो दोस्तों बढ़िया लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को जितना हो सके आपके दोस्त लोगों तक पहुँचा देना, शेयर करके। मिलेंगे आप लोगों से ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।